रेडी। हाँ ठीक है, आज से मलकिन हम ही नहीं, लेकिन अगर क्यों आए तो तू लोढ़ा है आगे न ढन गया, ठीक है? हम ही अपन मोल भाव करा करब। ठीक है, लेकिन एक बात है रे, खसिम कमाई गया वो तो है ये है, अगर हमारे चला तब ना तू जो ना जेका दाम लगावत है 3000, 4000, 12000 के 15000 के खसी, तू जो ना 3000, 4000 में इतने सस्ते में गिराक बेच देता है। असल में का है ना, लेकिन एक थी जोन बची है ललकई, ओका इतने सस्ते दाम में न बेचब, कम से कम ओका महंगा कोनो तगड़ा मिले गाहक तब देबे। ठीक है, हम मोल भाव नहीं कर पाए। अंडी ले रहा के भाई गहन कब प्रेम गड़बड़ होगी अंडी का होगा नहीं हो मोटो। कौन खास बात बारे? जेकर बकरी बोले अपने खसी लगे लेके उबे करी 100-200 रुपये कमावे करबे। हाँ तोहरे के दिमाग बात और सही के आते थे। हाँ यही बारे कहा था, आगे लेवल लेवल ना करा। ठीक है ना करा भाई, अब टाइम कुछ हमारे ठीक है। हाँ हम वहीं संभारा। हाँ ना कहा बस चला ना सब उसे खरीद दे सकता है। अब ना कर भाई, तू अपन को संभारा। हाँ संभारा भाई जी। अरे खेतम मिल जाए, वाह खेतम जात बात है उमूर जाए ना ही रहे तार के का तो नहीं। और पुतरी कमरिया हिलवे लतलफा माल कज कचड़ा बनी है गोलगप्पा। और मोटकी खसिया अछरवे गप गप्पा माल कच कचड़ा बनी है गोलगप्पा। भाजी नमस्ते। नमस्ते भैया। भैया जय राम। जय राम और भैया एकदम मत बात वाले, भले तू भले है एकदम दर्द की जगह ही देता है। काहे मुर्गिया होता चिन्ह नहीं है का बैठे गांव दे है मुर्गिया बा। गांव देश के बनाई ग्रेजुएशन ना बखावे चाहिए। हाँ तो पर बैठ गया बा, गांव देख का था। कहते भैया हाँ खिड़की तार से कहा हाँ है, तू कहाँ गया? क्या राजू ये सब काम करते हो, उसे लाज नहीं लगा, कौन फायदा हो तेरे पागल है। सब लोग को लहाई दे दिए। हाँ जब कहीं पागल है दिन का दोनों बढ़िया से। ओ भाई तुम मारती बहुत अच्छा, लेकिन ऐसा नहीं मारने का, पहले दोनों उंगलियों में ऐसे करने का, अंगूठे के बीच घुसा के ऐसे मुक्का मारने फिर इसे ठूस देने का। यार तो 2.5-3 मिनट टाइम और चला समझो चले एकदम मां कसम भगिल मां। आपको मिनट बाद एकदम कंट्रोल जाए। चले रेडी। भैया ये सब छिड़िए उड़िए तारे से का है। हाँ हमारे से कहा है। ए यार तोरे से रच्चू लाज ना लगते राजू, ब्रज के रहे मावे चाहे बतावा चरावा तहा दिन भे 2-3 दिन चरौबा, फिर महीना चरौबा, ओकरे बाद छेड़ी तैयार हो जाए, बेच देबा कसाई ले जे रे ते ये बेचारा मर जाए। रज के माया तोरे से नहीं लगत, कवन फायदा तोके से मिलत राजू? पागल है का छेड़ियम ना चापब लठियस ना कच्चे से जीरा तहा निकलिन जाए वही। दूध होत बहुत ढेर न बोला तो को मना करे ही ना। ये भौजी मारू है ये नहीं, ऐसे मार दे मुंह ना पीछे हो जाए। ऐसे ना मारे चाहिए। पहले भाव इधर मैं मुंबई गया तो सबसे पहले मन से दो कैसे मारा जाता है यही सीख के आया। पहले दोनों उंगली को ऐसे करते हैं, फिर अंगूठे के बीच में घुसेड़ कैसे मुंह का बांधते, फिर ऐसे ढुसका देते हैं। रिएक्शन देखो, रिएक्शन देखो। हाँ ऐसे मारा करो भाभी। अगर आज मार खाए ना जाने दे चुप रहा ना भाई, यही मारे लागब। मेहरारू लेकिन दमदार पाया। मार खाओ लोहा ज्यादा ढनगत रहा थी, कितनी बार मना करेगी। हाँ आईती में कर रहा कनवा निहुरा रहा कर तब तोरे साथ चली भौजी। भौजी यही कहती भौजी कौन फायदा मिल देगा छड़ी हुई? अरे भैया बहुत फायदा मिला था, तो का यही पता ना है, अच्छा खासा बिजनेस चला था। क्या बात करूँ, और का छड़िए बिजनेस चला था? और का आज से थोड़ी ना करते है, बहुत दिन से करते हैं। अच्छा कुल छड़िए या इनकी खसी उसी है? नहीं खसी हुआ है, एक सी है। खसी एक कही है। हाँ। अच्छा कवन है भौजी खसी? वो ललकई हाँ वाला आज वाला को बा। हाँ वो हुई है, क्या करबा? चुप रहा ना, दिखावत है ना। नहीं बीचे बीचे में डोज दे जाकर बहुत बढ़िया ऐसे चाहबे करे। ए भौजी बताओ ना, खसियो तोरे कामे आवा था? हाँ काम में तौबे करे था। हाँ भाई कामे आवे करे, काहे ना कामे आए खसी कामे और भाई करे। हम सब समझाते कौन कामे आवा। हां भाई कौन काम है अब के समझते का समझते बे? हां अब भौजी कहा तो ना इन खसी कामे आवा था। ये भौजी ए बतावा कैसे तार बिजनेस हो चलता? जब जो ना है केहू बकरी उकरी हाँ। बोलत है तो हमरे खसी के लगी लावत है। अच्छा समझते 100-200 रुपया ना 300 रुपया, केहू से ज्यादा अगर जबरदस्ती करे 400 रुपया दे दे मतलब कमाई ले थी। दिन भर में से 300-400 रुपये कमा लेते। और का मतलब फायदा ढेर है भौजी, बहुत फायदा। आप प्रॉपर्टी का तो ढेर बनानी होगो। अरे कम से कम 2 तल्ला घर बनाए, 5 बीघा जमीन में सड़की किनारे है, किनारे और गाड़ी ले। हाँ हाँ और इन्वर्टर सब हम देखिए। क्या बात कर? हाँ बात है ये सही। सारा- ये
बिजनेसों से ऐसे कमाता है। 5 साल जाए बम्बई में कबाड़े धंधा कर दे सरवा कोनो मुनाफा ही नहीं। चड्ढा पहन के चलाए, चड्ढी नीचे पहने पावे है गरीब कबाब। जब पहले बम्बई से भाग गया तू सभी राजू यही रही बतावा। ये देखा हम तो गरीब आदमी। ए भाऊजी अब ना हम सब कुछ समझ गए भाऊजी, सब कुछ समझ गए। अब ये बतावा कब हम ले आई, कब देबू, कैसे देबू, कहाँ देबू, कितने देबू? ए भैया तनी तमीज से बोला, ही का बोलता है तोरे समझ में आता है का बोलता है? लाठिया लाई चपते मुंह मर जाए सारा उन्हें के। तू सबे बोलता है भाई लठिए तो चला ए मोटू यार जा लगातार बारिश हो रही, चापम चाप रोड पे देख लीजिए लोग शूटिंग कर रहे हैं नशे में। दुख भागेला हमारा तो सही बुरा करना। शीशे का था दिल मेरा है, शीशे का था दिल मेरा, पत्थर का जमाना था, दिल टूट गया है, दिल टूट गया। रेडी रेडी हम बोल बोला बोला कर। हाँ ये देखा साइज बोला लाठीला चापम। ये सीधे सही बुरा ए बोला है मुंह चाप ए सीधे आवा है ही चावा बुलाटिए ना गाइस बारिश हो रही है, शूटिंग एकदम। मुंह चाप दे। हम बोलत हई चल। चले ये देखा सही बोला ना लाठी तोरे मुंह चाप दे। तोरे मुंह चाप दे ये हम चाप बता दे। चले लड़की हंस रही है। चले रेडी ये देखा सही बोला कर, नहीं लटकी ना तोरे मुंह में चाप दे। अरे पहुंची अगर मैं गलत बोली मेरी जुबान कट जाए, मेरी जुबान कट इतनी देर से उल्टा सीधा बोलता है, गलत बोली। ना पहुंची ना। कर दे वाह लड़की क्यों हंस रही हो? यहाँ पे हंसी शूटिंग हो रही है। हो रहा है सर ब्लॉग चले, बन रहा है ना, चल बोला लगावा। यहाँ पर सीधो भाई। रेडी 15,000 देखे नहीं थी अपन खसी। देख ले हाँ तो देख लेना, छू आ सकते हैं। जाते ले ले भाई। अरे उर्र उर्र ए बाबूजी 15,000 में दे दे। 25,000 ऊपर कहाँ पे चलाओ तो मुझे यार। 20 ले ले। नहीं 25,000 हाँ? 25,000 25,000 नीचे ना देबू? नहीं दे दे तुम भाऊजी। नहीं 25,000 हम जब कही दे कही दिए। ए बाबूजी दे दे। नहीं नहीं अब जा जा, देवा यार, हमारा सबका टाइम ना खराब करा। भाई देवा दिया। इनके कहते जाए, बोला तू बोल दे ना देबू ने? ना देबू ने? नहीं। अच्छा मतलब तू गाँव में छेड़ी बेचा तो बड़का पने को समझता हूँ ना? हाँ अपने खाइए ही, देख हाँ। ले कितना बनवाने वाले हैं। तोरी ना एक आदमी कितना बम्बई में कबाड़ बेचते हाँ हैं, ठीक है? जा बेचा हाँ। बम्बई का करता है। बाबू भाऊजी पटाए रहे। हाँ ठीक है, जा पटावा ना। हाँ तू देहू ना तू पटाई। निकल जा ना। मतलब सौदा पटाई ली, सौदा पटाई ले समझ में अभी जा। निकल तुरंत उठो। आऊंगा जब बम्बई में कबाड़ खरीद रहे बहुत भौजी पटावत रहे, मतलब सौदा पटाई लेते रहे। हाँ जा अब कहते गरीब जा आदमी जा से आ कहते रहे जा हैं मत के। गाइस भौजी 15,000 जब कह दे ना दे ना दे दे नहीं ना दे पाए ना देबू 25,000 के दे भाई, अगर ले खोज बतावा ना जाएंगे। खासी तो लेब हम। हाँ तो ठीक है। खासी तो ले हाँ तो जा दूसरा ना, खरीद ऐसा जा। ही दूसरा ही ले हाँ तो जा। ना, तू देबू दूसरे के ले हाँ, जा। लेकिन ले हाँ तो जा ला ना यार, नहीं क्या तब जा का हुए कबूतन करता है। कुछ काम करा दे यार। हाँ हाँ दे मेहर बसा गधा कुत्ता कमिया आराम को नहीं कुत्ता रे। लगा मोबाइल ये